माशाल्लाह हमारी भेड़ जो है ना उसने एक बच्चा दिया हुआ है। ये देखें छोटा बच्चा, वो बीच में वो जा रहा है। वो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। दूध पिया है। माँ इसकी वहाँ पे चली गई है दोस्तों। क्यूट बेबी क्या चाहिए हैं? दूध चाहिए हैं? दूध चाहिए, दूध पीना है। बिल्कुल उतावला हो रहा है दूध पीने के लिए दोस्तों। इसकी माँ के पास दूध थोड़ा है दोस्तों, इस वजह से इसको पिलाते हैं हम दूसरी बकरी का दूध निकाल के। तो अभी इसलिए ये दूध मांग रहा है। तो अभी 5 बजे इसको दूध पिलाएंगे थोड़ी देर तक। जाओ माँ के पास जाओ, शाबाश। वो देखें मेरे पीछे बिल्कुल आ रहा है, वो देखें। मेरे पीछे भाग रहा है। बाकी दोस्तों हमारी जो बकरियां हैं माशाल्लाह बकरियों ने वंडा पूरा खा लिया है। बर्तन बिल्कुल साफ़ कर दिए हैं, देखें चेक करें। बकरा भी वहाँ पे खड़ा हुआ है बीच बकरियों के। माशाल्लाह बकरियों ने पूरा वंडा खा लिया है। अभी थोड़ी देर तक इनको घास डालेंगे। सूरज बिल्कुल सामने आ रहा है मेरी आंखों में। शाम का टाइम है दोस्तों। बकरियों ने पहले बच्चे दिए थे, 4 बच्चे दिए थे दोस्तों। उनके बाद अभी तक बच्चा नहीं दिया इन बकरियों ने, लेकिन पेट में बच्चे इनके हैं। लेकिन थोड़ी देर है, 1 महीने तक बच्चे देना स्टार्ट कर देंगी जब ठंडा मीठा मौसम आ जाता है उस टाइम में। पाकिस्तानी बकरियां यहाँ पे देखें, इन्होंने भी वंडा खा लिया है माशाल्लाह। हमारे गाबे ने भी वंडा खा लिया है। ये देखें बर्तन बिल्कुल खा लिया है। क्यों गाबे हैं, वंडा खा लिया तुमने हैं? उंगली नहीं खाओ, मेरी उंगली नहीं खाओ, ठीक। यहाँ पे छोटा गाबा भी बैठा हुआ है। हाँ छोटे गाबे, क्या हाल चाल है? सबूस रोजाना की तरह रखा हुआ है। थोड़ा सा सबूस क्यों छोड़ देते हो हैं? कुछ खाते हो कुछ छोड़ देते हो? बैठो बैठो। मैंने बिला वजह बेचारे को उठा दिया। हाँ? देखो बस बस। गाय माशाल्लाह पूरी वंडा खा रही हैं दोस्तों। जैकी यहाँ पे घूम रहा है। जैकी जैकी जैकी